हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल गुड्डू वाइल्ड लाइफ। आज मैं बताऊंगा आपको बगीज बार्ड के, जिसे ऑस्ट्रेलियन बार्ड भी बोलते हैं, उनके बारे में। तो ये आप देख सकते हैं सामने मेरा एक केज है, बहुत बड़ा सा। इसके सेटअप के बारे में आज हम बात करेंगे। तो चलिए इसके सेटअप के बारे में हम बात करते हैं। मैं ये डोर खोल लेता हूँ। तो बगीज को हमेशा 7 या उससे ज़्यादा जोड़ी में रखेंगे आप तो अच्छा होगा। 7 से ज़्यादा भी रख सकते हैं, 7 भी रख सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती। और अलग अलग कलर के हों तो ज़्यादा अच्छा है। तो इस तरह आप देख सकते हैं, इधर एक मटकी मैंने डाला हुआ है अंडे देने के लिए, जिसमें मादी बैठती है। तो ये आप देख सकते हैं, ये एक मटका है। इसके अंदर फ़िलहाल अभी तक कुछ अंडे नहीं हैं और जल्द हो जाएंगे। इससे मैंने लोहे के तार से बांधा हुआ है, जिसे हम जीआई पाइप वायर भी कहते हैं। तो इसे आप मटकी को इस तरह से यहाँ पर लगा सकते हैं मादी बैठने के लिए। और याद रखें, हमेशा एक टूटा हुआ मटका इसके जैसा और एक अच्छा सा मटका, 2 अलग अलग मटके ज़रूर लगाना, क्योंकि टूटा हुआ मटका को वो लोग खाते हैं। जो चिड़िया है ना, वो टूटा मटका को खाते हैं। तो एक टूटा वाला, एक अच्छा वाला लगाना। और मैंने यहाँ पर इस तरह एक राउंड पाइप का चेन यहाँ पे लगाया हुआ है, जिसपे ये देखिए बैठ रहा है एक मादी। ये उनके खेलने के लिए होता है। और हमेशा केज में ट्रे ज़रूर रखेगा, पेपर से ढका हुआ ट्रे। आपको दिक्कत नहीं होगी साफ करने में, तो ट्रे ज़रूर रखेगा। इसके बाद ये मैंने चिड़िया के दाने यहाँ पर डाल दिए हैं एक में, तो इसे हम रखेंगे। और एक यहाँ पर है, आप देख सकते हैं, जिसमें मैंने पानी रखा हुआ है। तो एक में पानी और एक में चिड़िया का खाना, दोनों यहाँ पर अभी मैंने रख दिया है स्टैंड में। तो ये खा पी सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं होगी। उसके बाद मटकी तो ऑलरेडी लगा दे। ये स्टिक आप देख रहे हैं, ये यहाँ पे बहुत सारे स्टिक मैंने रखे हैं। ये आप बना सकते हैं या फिर आपको ये ऑनलाइन पर भी मिल जाएगा आसानी से, इससे कोई दिक्कत नहीं होगी। ये लोहे का आप दे सकते हैं, इससे क्या होगा ना, वो हिलेगा डुलेगा नहीं, जिससे आपके बाड़ को कोई तकलीफ ना हो, इसीलिए ये ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो इसे अभी हम फिटिंग कर लेंगे 2 क्लैंप के जरिए, जैसे ये टाइट रह सके और हिले डुले ना। तो चलिए दोस्तों, हम फिटिंग करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ मैंने फिटिंग कर लिया है। एक क्लैंप अंदर और एक क्लैंप बाहर देके ये नट बोल्ट को टाइट कर दिया है। और यह आप अंदर भी मैं दिखा रहा हूँ आपको। अंदर आप देख सकते हैं, ये स्टिक जो है पूरी तरह से टाइट होकर लग चुका है। तो इससे चिड़ियों को बैठने के लिए कोई तकलीफ नहीं होगी, तो वो आराम से बैठ सकते हैं इस पर। ये हिलेगी डुलेगी नहीं, एकदम टाइट है। ऐसे ही यहाँ मैंने और एक लगाया हुआ है लंबा सा। तो ये भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये जो स्टिक है, यहाँ पर भी मैंने एक स्टिक लगाया हुआ है। तो ये अभी पूरा मजबूत है, इससे कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। तो ये रहा हमारा बर्ड सेटअप। आपको ये वीडियो पसंद है तो लाइक करना ना भूलें और सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।